Bande Guru Pada Dandam Bhakta Binda Samannitam Sri Chaitanya Prabhum Bande Nitta Nanda Sahoditam Sri Nanda Nandanam Bande Radhika Charnodayam Gopijana Samayuktam Binda Vanam Mano Vāñcha kalpataru vasya kipa sindhu bhavacha Patitānaṁ pāvune bhavishnabhyo namo nama Mūkaṁ karo divācha lang pangum lang haitikidam Jat kipātam haṁ bandhi paramānanda mādhamam Vṛndāvai tulsidev vaipiyāvai kesavasvacha Shna Bhakti Pade Devi Satya Vattvai Namo Nama Narayana Namaskritta Naranjaiva Narottama Devin Saraswati Vyasam Tato Jayo Mudira Sankirtane Krishna Kathopadesha Gauriya Patrasya Prakasanecha Satanurakta Guru Bhakti Yukta Bhakti Pramodaksha Jagodaranu Deyam Sada Paribhavagna Mavishtaduham Tethas Padam Siva Virinchenutam Saranyam Betatiham Panotopal Havadipotam Bande Mahapurusate Charna Harivinda Yat Pada Pallavanaka Chandamani Chattai Vishwaruji Dokimapika Pavadushwadarshi Purna Nuragra Sosagra Saramuti Saradhika Maikadam Kipam Karosi Sri Krishna Chaitanya Prabhunitananda Sri Advaita Gadadhar Sivasadihi Gaura Bhakta Binda Hare Krishna Krishna, Krishna, Hare, Hare, Hare Ram, Hare Ram, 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 Hare, Hare. Ajahn Lambita Bhujau Kanaka Bodhatu Sankirtanai Kapitaru Kamala Yathakshu Visham Varu Dijavaru Jugadharma Palu Bande Jagat Priyakaru Karuna Patharu Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Namami Gange Tava Padu Pankajam Sura Surair Vandito Dibharupam Bhuktin Chamuktin Chadada Sinitam Bhavanurupe Nasada Naranam Ganga Taranga Ramaniya Jata Kalapam Gauri Nirantara Vibhushi Tobam Bhag Narayano Priyamananga Mada Puharam Paranasi Purapati Bhajavi Shanatham Bhagi Sajusha Vadane Lakshmi Jasya Chavakshashi Jasya Astihide Sambhid Tvam Nishinga Maham Bhaje Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Krishna Tadiyo
padopankajapanjaranto addaiva me vishato manaso rajahamsa prana prayana samai kafavat pitrai kantavarodhano vidho bhajanam kutaste krishna tadiyo padapankajo panjarantam addaiva me vishato manaso rajahamsa prana prayana samai kafavat pitrai kantavarodhano vidho bhajanam kutoste bhajanam kutoste Gauriya Goshtipati Sri Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Thakur Prabhupada Jagat Guru ji ne bachaye संसार का जो कष्ट है ये भगवान का दया है। सांसारिक जो कष्ट दुख कष्ट वो मिलते रहते हैं ये सांसारिक दुनिया में, ये सांसारिक दुनिया में जो कष्ट दुख मिलते रहते हैं ये भगवान का दया ही है। आम आदमी ये सब इस बारे में उसको पता नहीं है कुछ। सांसारिक जो आदमी जो जिसको दुख कष्ट मिलते रहते हैं ये भगवान का दया ही है। प्रभुपाद जी कह रहे हैं गौरी गोष्ठीपति शिशिल भक्ति सिद्धांत सरस्वती गोस्वामी जगत प्रभुपाद जी जगत गुरु जी ने कह रहे हैं कहते हैं कि सांसारिक ये जो दुख कष्ट है ये भगवान का दया ही है। दयामय भगवान का सारे चीज ही दया है। एक भगवान का ये दया है वो दया नहीं है ये नहीं हो सकता। दयामय भगवान का तमाम दया है। एक रसगुल्ला का ऊपर मीठा है नीचे तीखा है ये हो ही नहीं सकता। रसो वैसा भगवान ना उपनिषद में बताया गया रसो वैसा रसो यही अयम लब्धानंदी भवती। सो दयामय प्रभुपाद कह रहे हैं कि दयामय का सारी चीज ही दया है। किसी को अगर दुख मिलता है ये भी दया ही है क्योंकि बद्ध जीव अपना शरीर और मन का साथ जोड़ा हुआ जितना सारे चीजें हैं इसका साथ अपना जो आत्मा है जो चिन्मय आत्मा है इसका साथ कन्फ्यूशन करके बैठते हैं। इसीलिए तमाम इसका जो विचार है सरासर गलत होता है। दयामय भगवान का सारी चीज ही दया ही है और कुछ नहीं है। इट इज ऑल फॉर द बेस्ट। प्रभुपाद जी कह रहे हैं इट इज ऑल फॉर द बेस्ट। हमारा मंगल का लिए ही हो रहा है। अभी कष्ट मिल रहा है लेकिन चरम अल्टीमेट मंगली मिलना है। इट इज ऑल द बेस्ट। भगवान जो जो कुछ भी करते हैं सारे तमाम चीज मंगल का लिए कभी भी अमंगल का लिए नहीं है। चाहे हिरण्यकशिपु का पेट फाड़ दिया ये भी मंगल है। मंगल भगवान का करुणामय भगवान जिसको जब जिस सिचुएशन में उसका कर्मफल का अनुसार रखते हैं। करुणामय भगवान जिसको जिस अवस्था में उसका कर्मफल का अनुसार रख देते हैं रखते हैं ये भी मंगल है। वो व्यक्ति उस अवस्था में अगर दुखी हो जाए तो ठीक नहीं है। उस समय बिना दुख एकदम मंगल समझ के तत्यानुकंपा सुसमीक्षमान भुंजान एव आत्मकृत विपाकम ऐसा समझ के तमाम जो दुख सामने आ रहा है उसको भी भगवान का पुरस्कार
भगवान का ये भी कृपा, ये समझ के भगवान का कोई पुरस्कार और तिरस्कार सारे को समान रूप से अपना जिंदगी में ग्रहण करने का विचार बनाए। भगवान का जो कुछ भी है जावतियों को तमाम पुरस्कार और तिरस्कार जो कुछ भी है समान मंगल का चरम मंगल का लिए होता है जीवों का। भगवान का जो माया शक्ति है, भगवान का जो अपना माया काल विचार किया बहुत सुंदर, कैसे कैसे माया के द्वारा विमोहित होकर माया का जो पुरस्कार है इसको एकदम गाले लगाते हैं इतना आनंद से। वो समझते नहीं ये फांसी का फंदा, ये समझते नहीं कि ये फांसी का फंदा बन जाएगा काल। भक्तिविनोद ठाकुर सुंदर जहां राखी बारे चाहे तहां नहीं थके भाई, ये सब सारी चीज लिखा है भक्तिविनोद कीर्तन में। भगवान का माया शक्ति अगर कुछ हमको हमको हमारा सामने अगर कुछ दे दे तो इसका ही आदर बनता है। वो समझते नहीं कि फांसी का बंधा बन जाएगा। और तिरस्कार जो पनिशमेंट आता है हमारा सामने और ये कष्ट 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 मिलने का बाद जीव एकदम बेहोश हो जाता है, ऐसा करके भगवान का जो माया, माया तो भगवान का ही है, माया तो भगवान का ही है। ब्रह्म संगीता श्लोक पहले भी बताया था सुंदर, सृष्टि स्थिति प्रलय साधन शक्ति रेखा, सृष्टि स्थिति प्रलय साधन शक्ति रेखा छाएव जस्व भुवनानि विवर्ति दुर्गा इच्छानुरूपमपि जस्व च चेष्टते सा गोविंदमादि पुरुषम तमाम भाई। भगवान का कृपा भक्तों और भगवान ये दोनों का कृपा जो है इसमें भगवान का कृपा भक्तों का कृपा का माध्यम आता है, डायरेक्टली नहीं आता है। भगवान का कृपा भक्तों का माध्यम आता है काजी, यह जो है इधर माया का जो दंड विधान है ये भगवान का भी कृपा समझ के ग्रहण करना चाहिए। जो लोग भगवान का दया समझते नहीं है, जो लोग सांसारिक अमंगल, जो लोग ये सांसारिक अमंगल ये कष्ट को भगवान का दया समझते नहीं है, ये लोग क्या करता है अपना पुरुषाकार अपना एनर्जी लगा के ये जड़ जगत में सुख साच्छंद उन्नति प्राप्ति करने के लिए प्रयास पे चेष्टा में लगे रहते हैं। जो लोग समझते नहीं है कि भगवान का ये कृपा ही है और कुछ नहीं, ये सारे भगवान का कृपा है, ये अगर कोई समझते नहीं है तो ये क्या करता है अपना पुरुषाकार अपना एनर्जी लगा के दुनिया का जितना सारे लाभ पूजा प्रतिष्ठा धन दौलत ये सब कमाने में लग जाते हैं, क्योंकि ये समझते हैं कि समझते ही नहीं है कि कृपा है। बद्ध जीवों का हालत ऐसा ही है, भगवान का कोई कसूर है नहीं। जीव तत्व के बारे में चर्चा चल रहा है, भगवान तमाम जीवों को अपना विल पावर दे दिया है, अपना इच्छा शक्ति। इच्छा शक्ति का मिस यूज करे तो उसके लिए बंधन ही बंधन, इच्छा शक्ति का प्रॉपर यूज करे तो उसका लिए अमंगल नहीं हो सकता। इच्छा शक्ति का प्रॉपर यूटिलाइजेशन का मतलब है भगवान का भक्ति करना, ये समझना कि दुनिया ये दो दिन का जिंदगी में क्या रखा है, कुछ नहीं है, सब जाने वाला है। मुट्ठी बंद के आया जगत में हाथ पसारे जाएगा, क्या लेकर तू आया जगत में क्या लेकर तू जाएगा। कीर्तन करने में बहुत आसान है, लोगों को रिझाने के लिए एकदम
प्रभुपाद जी मजा उड़ा के करते थे, प्रभुपाद जी कहते थे, प्रभुपाद जी मजा उड़ा के करते थे, कहते थे जतो छिलो नेरा बुने सब ओलो कीर्तने कास्ते भेंगे गोरलो करो ताल। प्रभुपाद जी कहते थे नेरा बिने मतलब सब जंगली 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 आदमी जतो छिलो नेरा बुने सब कीर्तनिया बन गया, बोले बड़ा बड़ा कीर्तनिया सब रिझाते हैं पब्लिकों को हैं जी, कितना क्लैपिंग पर है, कितना प्रणामी पर है, जतो नैराबुने सब हो लो कीर्तन है, सारे के सारे हो गया कीर्तनिया, बाप रे बाप। और वो लोग क्या किया, अपना कास्ते जो है मजदूरी करने के लिए खेत में एक तो एक कास्ते हाथुरी तारा जैसे एक पॉलिटिकल का चिन्ह है वो रहता है, प्रभुपाद को एक कास्ते को काट के उसको मेल्ट करके करताल बनाया, वो कास्ते भेंगे कास्ते को ब्रेक कर दिया, कास्ते को तोड़ मोड़ कर उसको मोल्ड करके करताल बना दिया। ये मजा ये है प्रभुपाद जी इसलिए मजा करते थे, कोई कीर्तन का हरि कथा का वासला वास्तव जो मकसद है वो समझ में नहीं है, ये कीर्तन को हरि कथा को भी एक एक व्यासन में बदल दिया। सबसे बड़ा दुख की बात है हरि कथा अगर बंद हो जाए फिर भी ठीक है, लेकिन हरि कथा कीर्तन को अगर व्यासन में बदला जाए वो तो और खतरनाक है, ऐसे तो हरि कथा है ही नहीं, कहाँ हरि कथा है, अगर कभी हरि कथा भी हो रहा है तो कोई सुनने वाला है कोई थोड़ी है, हरि कथा तो सुनने वाला कोई है नहीं, दो चार सुने तो इस कानों से खुश सुने उस कानों से निकाल दिया, वो कौन सुन के रखे महाराज पालन करे, आफत आया हरि कथा सुनो बहुत मुश्किल। उस जमाने में प्रभुपाद का समय में प्रभुपाद जी कहते थे हरि कथा दुर्भिक्ष हो फेमिनिन हरि कथा, उस जमाने में सोचो क्या बात है, उस जमाने में जिस समय हरि कथा का बार हुआ करता था प्रभुपाद जी और प्रभुपाद को गणों का भक्ति विवेक भारती महाराज आदि सारे हरि कथा का बार, फिर भी प्रभुपाद जी कहते थे हरि कथा दुर्भिक्ष हो फेमिनिन न हरि कथा, हरि कथा का दुर्भिक्ष, अब आज क्या बोला जाए, चारों ओर हरि कथा का नाम पे कुछ और चीज हो रहा है, उसी कोई आदमी हरि कथा समझ के खा रहा है पी रहा है मर रहा है, अमृत तो समझ के जो लोचन दास सागर का कीर्तन है ना, गोरा पहुं ना भुजिया मोइलो, प्रभुपाद जी अक्सर ये कीर्तन का पद गाकर बोलते थे हरि कथा, गोरा पहु ना भुजिया मोइलो, गोरा पहु ना भुजिया मोइनो, प्रेम रतन धन हेराई हराइनु, गोरा प्रभु नबोजिया मोइनु, है इस कीर्तन में है अमृत बोलिया, अमृत समझकर बीज पान कर रहे, अमृत समझकर बीज पान कर रहे है, और बोले हमारा भजन का क्यों उन्नति नहीं हो रहा है महाराज, क्या हो गया इसी जन्म में हमको भगवान चाहिए, हाँ भगवान चाहिए तुमको इसी जन्म में, ये तो देख ही पता चलता है किसको क्या चाहिए, जो भी है चलो। उस दिन चर्चा किया काल, बड़ा आश्चर्य की बात है कि जिस वस्तु को छोड़ा नहीं जाए, सबसे बड़ा आश्चर्य की बात यह है जिस वस्तु को छोड़ा नहीं जाए संभव नहीं नामुमकिन है, कैसे छोड़े, क्योंकि भगवान तो अंदर में बैठा हुआ है, परमात्मा का रूप में भगवान अपना अंदर में बैठा हुआ है हर वक्त, उसी भगवान को कैसे छोड़ा जाए, असंभव है, लेकिन उसी को ही जोर जबरदस्ती छोड़ने का कोशिश कर रहा है, और जो वस्तु को अपना जिंदगी अपनाना संभव नहीं है, हेटरोजेनियस ऑब्जेक्ट होमोजेनियस नहीं,
आध्यात्व के साथ आध्यात्व होमोजीनियस होता है, हेटरोजीनियस अलग अलग चीज है। आध्यात्व चीज जो है, आध्यात्व बोलता है आत्मा को, आत्मा का साथ रिलेटेड, ये आत्मा का साथ तो जड़ वस्तु का कोई संबंध है ही नहीं। अनंत काल का इतिहास में ना कोई संबंध था, ना कोई संबंध होने वाला, ना तो संबंध होगा, ना कोई संबंध है। ये तो सिर्फ एक ऐसा मैजिक स्पेल है, माया का एक जादू है, माया का एक काला जादू टोना है, जिसमें तमाम जीव जो है इसमें फंसे हुए हैं। प्रकृति का गुण लगता है कि पुरुषों में संचालित हो गया, अब पुरुषों का गुण प्रकृति में संचालित हो गए, मानो कि लगता है कि प्रकृति का प्राण है। प्रकृति का प्राण नहीं है, ये तो पुरुष है, इस पुरुष है, इसलिए प्राण का एक ठो एक भाव दिखाई जाता है। तो जिस वस्तु को छोड़ने का लिए प्रयास प्रचेष्टा में लगा हुआ हूं, भगवान को छोड़ो, साधु गुरु वैष्णव को, हरिकथा को छोड़ो, फेंक दो, क्या आफत है, उसको छोड़ा नहीं जाए, भगवान को छोड़ा नहीं जाए। आज नित्य बांधव हमारा दोस्त है, अनंत जन्म का गुरु वैष्णव है, कीर्तन कर समय टाइम में बहुत तो गाना भी बंद हो गया आजकल, भक्तिमोहन ठाकुर का गाना आजकल का जमाने में चलेगा नहीं, ये सब आदमी लोग बोल रहा है, कर्मचारी लोग, गौड़ीय सोसाइटी के जो कर्मचारी लोग है बोल रहे हैं ये सब नहीं चलेगा आजकल, नया कीर्तन चाहिए, ऐसा ही हालत है। बड़ा सुंदर। तो ये सब छोड़ना संभव नहीं है। गुरु वैष्णव अनंत काल का दास है मेरा, लिखा है दिव्य ज्ञान दिला जे जन्मे जन्मे प्रभु से, जन्मे जन्मे प्रभु से, अनंत काल से यही दोस्त है मेरा, सिर्फ डिस्कवर करना है, आविष्कार करना है। तो मेरा साथ गुरु वैष्णव का नित्य संबंध है। जिस वस्तु को अपना जिंदगी में अपनाना संभव नहीं है कि ये चेतन वस्तु है, जड़ वस्तु है, कोई तालुकात है नहीं, इसी को अपना के रखा है, इसी को अपना के रखा है। और जो भगवान को गुरु वैष्णव भगवान कथा कीर्तन छोड़ना संभव ही नहीं है, और उसको छोड़ के रख दिया, भूतों का मापिक, सब भूतों का मापिक चल रहा है सब। काल इस विषय में चर्चा हुआ था, अंतिम श्लोक सातवां स्कंद का अंतिम श्लोक, काल ये भी चर्चा हुआ था, 29 नंबर श्लोक, 27 7 नंबर अध्याय का जरा मरण मोक्षायो मामाश्रित्व जतन्ति जे ते ब्रह्म तद विदुः कृष्णम आध्यात्मम कर्म चाखीलम। जरा मरण मोक्षायु अर्थात जरा मरण ये सबसे बाहर जाने के लिए, छुटकारा पाने के, मुक्ति पाने के लिए, जो व्यक्ति जो आत्मा ममाश्रित्व आश्रित्व कृत्व, कृत्व माने त्वा प्रत्वाय व्याकरण में आश्रित्व हमारा आश्रय लेके, जो जतन्ति वही जतन्ति चे, जे जनहा जे व्यक्ति लोग हमारा आश्रय लेके जतन करता है, प्रयत्न करता है, ते जनहा से सब आदमी, वो सब आदमी ब्रह्म तद विदुः, ब्रह्म क्या वस्तु उसको समझ में आता है, और कृष्णम आध्यात्म तो क्या चीज है, ब्रह्म समग्र आध्यात्म विषय और समस्त कर्म तत्व का जो मूल विषय है, समस्त कर्म तत्व का जो मूल विषय है, और कर्म तत्व का क्या राज है, रहस्य क्या है, इस बारे में इसको जानकारी हो जाता है। सो भक्ति द्वारा, असली बात तो ये है कि भक्ति के द्वारा ही वास्तव ब्रह्मज्ञान लाभ होता है।
मायावादी अगर बोले कि हम ब्रह्म ज्ञानी हैं, ये तो बेकार की बात है। कहां से आ गया ब्रह्म ज्ञान आपका? ब्रह्म का पार्शियल नॉलेज जो है ये ब्रह्म ज्ञान बिल्कुल नहीं है। अहम ब्रह्मस्मि ठीक है, मैं ब्रह्म हूं, आप ब्रह्म का अंश हूं, ले मैं ब्रह्म बन गया, ये तो ठीक नहीं है। अहम ब्रह्मस्मि बात ठीक है, लेकिन इसमें एक विचार है, मैं ब्रह्म का हूं, मैं ब्रह्म नहीं हूं। तो ये लोगों का जो प्रबोधानंद सरस्वती बात तो गाली गाली दिया, प्रबोधानंद सरस्वती बात गाली देकर कह दिया, ब्रह्म हम बदन परिफुल नान जड़ो मतीनो, ये जड़ो मती है, हाँ हम ब्रह्म है बोल के दांते जितना सारे दांते हैं हैं टित और निकल दिया। ब्रह्म हम बदन परिफुल नान जड़ो मतीनो हैं किम एतानो सोचाम विषय रसमत्यान नरो पशु नो, प्रबोधानंद सरस्वती गाली दिया, बोले नरो पशु है ये, क्योंकि ये विषय रसमत्यान नरो पशु नो, इसके लिए क्या करें हम, ये बेचारा लोगों के लिए मैं क्या करूं, क्या करें बताओ। ब्रह्म हम बदन परिफुल नान जरो मतीनो है किम एतामो सोचामो विषय रसमत्यान नरो पशु नो न किसानचित लेशोपि अहो हो मिलित गौर मधुनो, इसका तो गौर चरण मिलने वाला नहीं है, मिला ही नहीं, और ये बेचारा लोग क्या करें हम, ये ब्रह्म मन के बैठा हुआ है, अपने को ब्रह्म मन के बैठा हुआ है, ऐसा सिचुएशन है। तो भक्ति द्वारा वास्तविक भक्ति का सहारा लेके तब तमाम भजन जो योगी है ज्ञानी है कर्मयोगी ज्ञानयोगी ध्यानयोगी कुछ भी हो, बिना भक्ति का आश्रय, बिना भक्ति का आश्रय किसी का सिद्धि नहीं मिलने वाली, किसी का कोई कुछ भी प्राप्त करे तो अंडर द शेल्टर ऑफ भक्ति देवी, भक्ति देवी भक्ति के भक्ति देवी को अगर उड़ा दे तो कुछ नहीं बचे, कुछ भी हो। तो भक्ति के द्वारा ही, वास्तव भक्ति के द्वारा ही ब्रह्म ज्ञान लाभ होता है। मायावादी का जो ब्रह्म ज्ञान है ये कंप्लीट ब्रह्म ज्ञान नहीं है, ये इसमें अपराध है, ये ब्रह्म ज्ञान तो है ही नहीं बल्कि अपराध भी है, ये ब्रह्म ज्ञान बिल्कुल नहीं है। कैसे ब्रह्म ज्ञान हो सकता, ब्रह्म के चरण में अपराध कर दिया, मैं ब्रह्म हूं, हम अगर बोल दे हम गुरु है हम भगवान है, ये कैसा है। महाप्रभु जी ने बताए ईश्वर विग्रह प्राकृत करी माने, महाप्रभु जी ने बताए जब भगवान का विग्रह को प्राकृत करी, प्राकृत माने मेटेरियल, ए कुछ प्राय क्या है क्या रखा है, हमारा गौड़ियों भजन में विग्रह क्या है, विग्रह न हो तुम्हें साक्षात ब्रजेंद्र नंद हमारा गौड़ीय दर्शन में विग्रह विग्रह तो है बोल, विग्रह में प्राण है, हमारा विग्रह गौड़ीय दर्शन में विग्रह न हो तुम्हें साक्षात ब्रजेंद्र नंद, लेकिन मायावादी का क्या है, ओ विग्रह में प्राण नहीं है, तो साधो का नाम हितार्थायो ब्रह्म नूप कल्पना, क्या बताया मायावादी लोगों ने, मायावादी लोगों का क्या विचार है, मायावादी लोगों ने तैयार कर लिया, विचार कर लिया, साधो का नाम हितार्थायो ब्रह्म रूप कल्पना, ये कल्पना है इमेजिनेशन, ये भगवान नहीं है, चले जाओ रमन रति में देखो एकदम बिल्कुल मटका माफी अर्चन हो रहा है, अर्चन हो रहा है कि नहीं, वो लोग जाने बिलीव करता है कि नहीं, लेकिन विग्रह पड़ा हुआ है सूखा, किसी का अगर सत संत महात्मा का आंखें हैं वो देखने का साथ साथ पता चले इसका प्राण नहीं है, पुतली जैसा, कीर्तन भी चल रहा है सब चल रहा है नाटकबाजी, रामानंदी समा भी जाओ देखो विग्रह शीशे का अंदर में रख दिया,
और लगता है कि प्राणी नहीं है, क्या प्राणी नहीं है वो, लगता है वो जो हो मुमुक्षु है ना, वो विग्रह साधु का नाम माया, मोर और लेस देर और माता मायावादी मोर और लेस। इसमें एक बात है कि ये मायावादी लोगों का बात है जो साधु का नाम हितार्थायो ब्रह्म रूप कल्पना, एक किचु टाइम के लिए थोड़ी देर के लिए मेरा मन को कंसेंट्रेशन करने के लिए विग्रह कल्पना कर लिया, बाद में जब मैं ब्रह्म बन जाऊं तो विग्रह को फेंक दो, अब क्या काम का गुरु क्या है, अब गुरु बोला मैं ब्रह्म बन गया अब क्या गुरु से क्या करे मतलब है। लेकिन गौर जो भजन में ऐसा नहीं है, गुरु का साथ भगवान का साथ भक्ति का साथ भक्तों का साथ नित्य संबंध है, भक्त भक्ति भगवान हैं भक्त आर भक्त भक्ति भगवान गुरु चतुर नाम बपु एक, इनके पद पगवंदन किए बिने नाशय भक्ति अनेक, नाशय विघ्न अनेक, पगवंदन किए नाशय भक्ति विघ्न अनेक, ऐसा बताया कि उस दिन चर्चा करके आए जरा मरणो मोक्षायो मामाश्रितो यतन्ति ये ते ब्रह्मो तद विदुः कृष्णम आध्यात्म कर्म चाखीलम, तमाम कर्मों का जो रहस्य है सिक्रेसी है आध्यात्म जिसका जो तत्व है और जरा मरण से रिहा हो गया ये सब हो सकता है। इसके बाद भगवान ने एक बात अर्जुन को बोले ये साधि भूताधि दैवम मान साधि यज्ञ ये विदुः प्रयाण कालयोपी च मान ते विदुर युक्तो चेतसा। इसका पूरा व्याख्या हो नहीं पाए, हकीकत तो ये है कि अगली चैप्टर में इसका बारे में खुलासा हो सकता, इधर ज्यादा चर्चा नहीं किए भगवान, सिर्फ इतना ही बोल के छोड़ दिया। साधि भूताधि दैवम मंग स्वाधि यज्ञं च जे विदुः प्रयाण काले उपी च मां ते विदुर युक्तो चेतसा। मतलब ये है जे लोग आदिभूत, क्या आदिभूत क्या चीज है समझ में नहीं आए, आज आगे चलकर आएगा। आदिभूत अधिदैव अधियज्ञ ये तमाम ये तत्वों का सहित सह ये तमाम तत्वों का सहयोग टुगेदर विद ऑल दोस प्रीवियस तत्वस जो हमको समझ लेते हैं हमको जानते हैं, ये सब व्यक्ति जो है ये सब व्यक्ति जो है मुझमें आसक्ति लगाकर आसक्त चित्त होकर मौत का ठमय में मौत का घड़ी पर मेरे को जान पाते, क्योंकि ये मेरा नित्य युक्त होकर रहता है ना, इसलिए इसका बुद्धि बेकार उसका बुद्धि आउट ऑफ कंट्रोल होने का कोई चांस नहीं है। इसका जो बुद्धि रसना इसका जो विचार बुद्धि है हर वक्त ये मेरे को अंदर में चिंतन करके पकड़ के रखता है, जिसका चिंतन में जिसका भगवत चिंतन में निरंतर जो जिसका भगवत चिंतन में निरंतर जो संस्कृत में बोले जाते कंटिन्यूअस रिमेम्बरेंस, अगर नहीं बनता है तो फ्लक्चुएशन है, कभी भगवान याद गए कभी गुरु वैष्णव का याद हुआ कभी भूल गया, इसका भजन होना संभव नहीं, इसलिए कंटिन्यूअसली जिसका गुरु वैष्णव में लगन लग गया जिसका भगवान में लगन लग गया उसका भूलने का कोई चांस ही नहीं होता, कैसे होए, क्योंकि जो व्यक्ति जिस वस्तु से लगन लगाता जो व्यक्ति जिस वस्तु से लगन लगा के बैठा हुआ है उसका ही सोच में है। बचपन में एक तो अंग्रेजी कविता पढ़ा
love of passion. P.B. Shelley और kids का किसका है भूल गया, याद नहीं है. और वहां तरह तरह का विचार बना रहा था कवि, बोले देखो प्यार का ये सब पागलपंती है. हीरो का आने में थोड़ा देर हो गया, हीरोइन रो पड़ी, बोले रे कोई एक्सीडेंट हो सकता, हाय राम कोई हो गया होगा, ये लव ऑफ पैशन उसी का चिंतन में लगे हुए हैं, और कोई चिंता है नहीं, वो उसी चिंता में लगे हुए हैं. क्या भगवान, क्या गुरु वैष्णव, क्या आफत है, वो सब ये तो ये सब चिंता में लगे जुटे हुए हैं. हर वक्त ये चिंता कर रहे, कब जाए, को उसका कौन कपड़ा पहने, कौन सी चीज खाए, कौन सी चीज प्रेजेंटेशन दे, आज सरप्राइज दे हीरो को, ऐसे ही. तो जिसका जो चिंतन है, कहने का मतलब ये है जो जिस चीज लेकर बैठा हुआ है हर वक्त उसी चिंतन में डूबे हुए हैं. पैसा का चिंतन, पैसा का चिंतन डूबे हुए, पैसा का ही चिंतन में डूबे हुए हैं. वाह ये पागल है दी, ये सब जिंदगी जो है इसमें सारे जगह पागलबंदी चल रहा है. जो चीज चीज में डूबे, कोई संगीत में डूबे हुए, कोई जुआ खेलने में डूबे हुए है, कोई पैसा कमाने में डूबे हुए हैं. हमें, मेरा पास तो ऐसा डॉक्टर भी है जिसका बारे में मैंने सुना है, बीबी छोड़ के चली गई, नागेश्वर रेड्डी, बहुत फेमस गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट, साउथ इंडिया का पूरा वर्ल्ड में फेमस है. बीबी कुछ दिन पर छोड़ के चली गई, और इसका सब रह के क्या है, पैसा देके क्या करे, सोने का भी टाइम नहीं है. हमारा नवद्वीप में एक डॉक्टर है, वो सोता नहीं, पूरा रात भर तो चिकित्सा करते. तो भगवान का ये सब माया का जादू टोना है, सब चल रहा है. तो ये मरने का समय पे है, अर्थात शरीर छूटने का समय है. ये तो सबसे बड़ा बात है कि मरने का समय भगवान के याद रहे कि नहीं रहे. सारे तुम्हारा जो इतना सारे चालाकी है उसी समय पकड़ पाएगा. जितना सारे बहादुरी है, हीरोइज्म, तुम्हारा जो है ना, तुम्हारा जो हीरोइज्म है उसी टाइम में देखा पड़ेगा कि मरने का टाइम पे भगवान का याद है ही कि नहीं. अगर नहीं है तो हो गया बेकार भजन, भजन ही नहीं है. आगे चलकर आएगा जंग जंग बाउपी शरणम भावम तयति अंते कलेवरम, ये सब विचार आएगा. बड़ा आश्चर्य की बात है. और देखो कुलशेखर जी का बात याद कर लो, कितना सुंदर, ये तो इतना कितना बड़ा भक्त है. देखो कितना बड़ा भक्त है, कौन, कुलशेखर जी दक्षिण भारत के एक राजा है. इतना प्यारा है भगवान का, भगवान को बहुत प्यार करते थे. ऐसो जुमार का है, फिर भी चलो कोई बात नहीं, अपना राजधानी में, अपना राजप्रसाद में भगवान का विग्रह भी है, न्याय करते थे सबको साथ. लेकिन धीरे धीरे वो समझ पाए कि तमाम कपट है. धीरे धीरे वो समझ लिया कि तमाम कपट है. कोई न बीबी जो है रानी कपट, प्यार नहीं है मेरा, पुजारी कपट है, मंत्री कपट है, सारे के सारे कपट है. अरे अरे फांसी का फंदा में बैठा हुआ है. हाय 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 हाय, भगवान का इतना कीमती, सबसे कीमती जेवरत जो है, हीरा मोती, भगवान को दे दिया. और भगवान का मंदिर से चोरी हो गया, ये राजा तो समझ ही नहीं, वे कैसे चोरी हो सकता है, इतना सिक्योरिटी है, इतना सारे क्यों, कैसे चोरी हो, ये हो ही नहीं सकता. तो न्याय बुलाया, बोले एक सभा बुलाया, सभा ये सुनना जरूरी है, इसीलिए बताया, इसका सब तालुकात है, इसीलिए बताया. भारती महाराज ये अक्सर कहते थे, बोले उन्होंने सभा बुलाया न्याय न्याय करने के लिए. किसने चुराया किसी को पता नहीं. राजा ने ऐलान कर दिया
कि तमाम आ जाओ, जिसका साथ मेरा तालुका है, जिसका आना जाना है, सारे के सारे आ जाओ सभा में उस दिन इस समय सब आ जाओ। और एक व्यक्ति को ऑर्डर दे दिया, एक ऑर्डर दे दिया, तुम जहरीली सांप लाओ, एक शीशे का पात्र में एक जहरीली सांप लाओ, एकदम आ थोड़ा सा उसमें होल्ड रख देना, जिसमें कि एक मुट्ठी चले अंदर में, अंगली चले, बस उतना ही। और जहरीली सांप रख दी, और लाके जहरीली सांप को सभा का अंदर रख दिया, एक एक करके सबको क्या बुला रहे हैं, अब आ जाओ। और ठाकुर जी को पहले प्रार्थना कर दिया, ठाकुर जी मेरा ये विश्वास नहीं तोड़ना कि हर जीवों में आप हो, मेरा पुकार सुन लेना है आप, जो निर्दोष है उसको डांसना नहीं, क्योंकि सांपों के अंदर में भी आप ही हो, तो जो जो क्रिमिनल है, जो पक्का चोर है, उसको ही डांसना, कृपा करके ये मेरा प्रार्थना मान लो ठाकुर जी। और रानी माँ से लेकर सब कोई को बोला, हाथ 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 झुकाओ उसका अंदर में, सारे के सारे दे रहे। जब मंत्री महोदय प्रधानमंत्री जी को समय आया तो वो तो हाथ झुकाने का पहले एकदम टूट पड़े रो रो के। राजा ने बोला क्या हुआ, अंतिम में स्वीकार कर लिया, मैंने ही लिया था। राजा ने सोचा ठीक है, आपने अच्छा किया, ये मेरा जीवन जिंदगी का, ये जो राजधानी का ये आखिरी रात है, आज ही मैं चले जाऊं आज दिन। इस घटना और रानी माँ जिसका साथ इतना प्यार है, बाद में समझ में आया ये रानी माँ का प्यार नहीं है, नाटकबाजी है। रानी माँ का प्यार दूसरे से है। राजा का मन एकदम टूट गया, बोले नहीं अब नहीं रहना है, अब नहीं रहना है, क्या करे, अब नहीं रहना है हमको, क्या करे, किसके लिए रहेगा, कोई अपना नहीं है, कोई अपना नहीं है, सब कपट। तेसिडिये कुलुसगर जी ने कितना सुंदर लिखा है देखो, ये हमारा गौड़ियावट का प्रभुपाद अप्रूव किया, बोले जरूर पढ़ना। कृष्ण तदियो पद पंकजो पंजरांतम अद्वैव मे विशतु मनुष राज हंस प्राण प्रयाण समय कफ बात पृत्वै कंठावरोधनो विदौ भजनम कुतोस्ते भजनम कुतोस्ते। राजा भगवान के चरण में प्रार्थना कर रहे हैं कि प्रभु जी कृष्ण तो दियो पाद पंकज, आज मेरा ये प्रार्थना है ठाकुर जी, मेरा मन रूपी जो हंस है मेरा मन रूपी जो हंस है ये मानस सरोवर में है, आपका आपका जो चरण कमल है और आपका चरण कमल का ओर मानस सरोवर हमारा उसमें जो हंस है वो आपका चरण में कृष्ण तदियो पौध पंकजन दो आपका चरण को सामने पहुंचे, आपका चरण को अपनाए। कृष्ण तदियो पौध पंकज मंजनांत मे विशतु, हमारा मन प्रविष्ट हो जाए मानस सरोवर में मन रूपी और हंस, और हमारा प्राण शरीर छूटने का समय में, प्राण प्रयाण समय अभी शरीर छूटने वाला है, अब शरीर छूटने वाला है, और इसी समय में कफ बात पित्तो ती धातु का विकार में मैं परेशान हूं। प्राण प्रयाण समय कफ बात पित्तो ही कंठावरोधन विधो, हमारा जो वॉयस है जवान है चोक्ट हो गया, बंद हो गया, आवाज नहीं निकल रहा है। भजन कहाँ हुआ ठाकुर जी,
भजन कहाँ हुआ? कुछ नहीं हुआ, मेरा जिंदगी बेकार गया, कुछ नहीं हुआ भजन, ऐसा करके रो रहा है। भजन कोई मामूली बात नहीं है, भजन कोई मामूली बात नहीं है। करोड़ों करोड़ों में एक आदमी का भजन होना बहुत मुश्किल है। कितना करोड़ों आदमी है पृथ्वी पर, और उन लोगों में कितना चीज, कृष्णदास कविराज गोस्वामी कितना सुंदर बता दिया, तार मध्य मनुष्य जति अति अल्प तरो बुद्ध पुलिंदो सबरो हैं, कितना सुंदर बताया। ऐसा करके स्वाधी भूतादि दैवम मांग साधी यज्ञंच ये विदुहु, भगवान कह रहे हैं कि अर्जुन को देखो, जो लोग आदिभूत आदिदैव आदियज्ञों का सहित मेरे को जानता है, ये सब व्यक्ति मुझमें आसक्ति भाव रखकर मौत का समय में मेरे को जान पाते हैं। अगर मरने के समय में उसको फेंट कोमा स्टेट, अगर फेंट स्टेट में देखा जाए, फिर भी ठाकुर जी कह रहे हैं कि फिर भी इसका स्मृति अचल रहता, अटूट रहता है, स्मृति अटूट रहती है बिल्कुल। देखो कितना सारे महात्मा लोग, भक्ति वल्लभ दत्त गोस्वामी, संत महाराज, गुरु महाराज, सारे बाहरी दृष्टि में इसका कोमा स्टेट में कोई रेस्पॉन्स नहीं है, लेकिन अंदर में स्मृति बने हुए हैं, हर वक्त मेरा साथ, उसका वो विस्मृति होने का कोई चांस ही नहीं है। मेरे को भूल जाए, मेरे को भूल जाए, ये हो ही नहीं सकता। मेरे को भूल जाए वो हो ही नहीं सकता, कैसे भूले। ये सप्तम अध्याय का अंतिम श्लोक काल भी पाठ किया था और अस्तोरा खुलासा कर दी, और अगले इति श्रीमद् भगवद गीता गीतासु उपनिषत्सु ब्रह्म विद्यायम योग शास्त्रे श्री कृष्णार्जुन संवादे ज्ञान विज्ञान योग नाम सप्तमो अध्याय समाप्त। अष्टम अध्याय में अर्जुन का कहना है, जब भगवान ने उस अंतिम बातें कहकर छोड़ दी, इस समय में भगवान ऐसा बोल के छोड़ दी, तो अर्जुन का अंदर में कोई प्रश्न पैदा हुआ। अर्जुन ने बोले, अरे अब तो समझ में नहीं आ रहा है, क्या कह रहे हो आप, ये क्या कह रहे हो आप, किं तद् ब्रह्म किं आध्यात्म किं कर्म पुरुषोत्तम अधिभूतम च किं प्रक्तम अधिदैवम किमुच्यते, क्या बताया आपने, ये तो समझ में नहीं आया, क्या बात है। किंग तद ब्रह्म, ब्रह्म क्या है, अध्यात्म क्या है, कर्म क्या है, हैं? किंग तद ब्रह्म किम अध्यात्म किम कर्म पुरुषोत्तम, हे पुरुषोत्तम कर्म क्या है, अधिभूतम च और अधिभूत भी क्या है, और किंग प्रक्तम अधिदैवम किमुच्यते, और अधियज्ञ कथम अधियज्ञ कथम को अत्र देहे अस्मिन मधुसूदन प्रयाण काले च कथम ज्ञेयो असि नियतात्म भी। समझ में आया, आई बात समझ में। अभी प्रश्न कर रहा है अर्जुन, कह रहे हैं कि हे पुरुषोत्तम, यो जो ब्रह्म का बारे में आपने अभी बताया, ये ब्रह्म क्या चीज है, ब्रह्म क्या है, और आध्यात्म तो क्या चीज है, कर्म क्या चीज है, अधिभूत किसको बोला जाता है, अधिदैवो अधिदैवो किसी को बोला जाता है, किसको बोला जाता है, और अधियुग क्या वस्तु है, और इस शरीर में तिनी भगवान कैसे चिंतन
भगवान कैसे भगवान को चिंतन में लाया जाए, इसी शरीर में भगवान को कैसे चिंतन में लाया जाए, इसी शरीर में भगवान किस प्रकार से चिंतनीय चिंता का विषय बन सकता है। हे मधुसूदन, अंत काल में संयत चित्त पुरुष, हे मधुसूदन, अंतिम काल में संयत चित्त, जिसका चित्त संयत हो गया, कंट्रोलिंग में आ गया, हे मधुसूदन, अंत काल में संयत चित्त व्यक्तिगण किसी प्रकार किस प्रकार से भगवान को जान पाए। किस प्रकार से जाना जाए ये थोड़ा खुलासा करो, ये समझ में नहीं आ रहा है। भगवान कह रहे हैं कि देखो, यहां सबसे भक्तिविनोद ठाकुर का उत्तर सबसे अच्छा है और सीधा समीपात का भी उत्तर बहुत खुलासा है। अर्जुन प्रश्न कर रहे हैं कि हे पुरुषोत्तम, ये ब्रह्म की आध्यात्म की कर्म क्या चीज है, अधिभूत किसको बोला जाता है, अधि दैव क्या है, इसी तो सही बात का मैं व्याख्या करूं। और इसी शरीर का अंदर अधिजोग्य या जगाधिष्ठिता प्रयोजक व फलदाता कौन है, भगवान को कैसे संचिंतन, भगवान कैसे चिंतन में आ सकता है शरीर का अंदर, किस प्रकार में ये शरीर का अंदर है भगवान, एवं नियतात्म पुरुषगान जो कंट्रोलिंग कर लिया, जिसका वशीभूत आत्मा है, वो प्राण प्रयाण समय प्राण जाने का समय में कैसे तुमको चिंतन करे आपको ये बताओ, कृपा करके ये बताना कैसे समझ में आए। तो इसका बाद बहुत सारे लंबा चौड़ा उत्तर है, मैं कोशिश करूं कि थोड़ी शब्द में बताएं क्योंकि आदमी को समझ में नहीं आता है। भगवान वाचो, भगवान कह रहे हैं कि देखो, अक्षरम परमम ब्रह्म, अक्षरम परमम ब्रह्म स्वभाव आध्यात्मुच्यते भूतो भावद भरो भवो करो विसर्ग कर्म संगीता। ध्यान से सुनना, अक्षरम परमम ब्रह्म, ये अक्षर जो है, अक्षर क्या है ये प्रश्न आएगा ना, अक्षरम परमम ब्रह्म, जिसका कोई क्षय नहीं है, जो अपने स्वभाव में हर वक्त एक अवस्था में है, अच्युतो अक्षयो अव्ययो। सो अक्षरम परमं ब्रह्म अस्वभाव माध्यात्व मुच्यते, इसका खुलासा चाहिए थोड़ा है। अक्षरम परमं ब्रह्म स्वभाव आध्यात्व मुच्यते भूतो भावत करो विसर्ग कर्म संगीत। यहां कह रहे हैं कि देखो, अक्षरम इस शब्दोद्वय मतलब जो नाशवान नहीं है, नाशवान वस्तु खर वस्तु, नाशवान वस्तु खर वस्तु है, अक्षर वस्तु है जिसका खत्म नहीं होता, विनाश नहीं होता, रिएक्शन नहीं होता, निर्विकास, जिसका विकार होना संभव नहीं है। जैसे शिवरात्रि का तिथि में जो कथा हुई, वो कथा में ब्रह्म संगीता का जो उदाहरण है, क्षीरम यथा दधि विकार विशेष योगात संजायाते न ही ततः पृथकस्थ हेतु ज संभुतामी थमपति कार्यात गोविंदमादि पुरुषम तमाम भय। महाराज जीदा तो लिखा हुआ है विकार प्राप्त हुआ, खीरम जथा दुधि विकार विशेष जोगा, ये तो विकार लिखा हुआ है लेकिन कोई भी शास्त्रों का अर्थ हो समझना है
तो महाजनों का अनुगत में करना है, अपने आप समझ नहीं जाओ तो समझ में नहीं आए। शास्त्रों का जो बाहरी अर्थ एक है, अंतर अर्थ एक है, दूसरा अलग है। शास्त्रों का जो अंतर अर्थ है अलग है, और शास्त्रों का जो बहिर अर्थ है ये अलग है। ये आम आदमी को समझ में नहीं आता, असुर लोगों को समझ में नहीं आता, राक्षस लोगों को। जो गुरु वैष्णव का अनुगत्य करे, सदगुरु वैष्णव का अनुगत्य करे, उसका लिए तो कोई बात ही नहीं, समझ में आता है। ये जो ब्रह्म संहिता को जो उदाहरण दिया, इसे एक कॉज एंड इफेक्ट समझने के लिए, कार्य कारण संबंधों को, कार्य कारण संबंधों को पुष्टि बनाने के लिए, कार्य कारण संबंधों को पुष्टि बनाने के लिए ये प्रमाण दिया। ऐसा नहीं कि गोविंदो कैन अंडरगो सम डिफॉर्मेशन, भगवान गोविंदो कोई विक्रिया, भगवान गोविंदो का कोई विक्रिया हो गया, ऐसा हो ही नहीं सकता। अनादि आदि गोविंद सर्व कारण कारण, भगवान का विकार संभव नहीं है। कैसे विकार संभव है भगवान का? तो ये जो बताया, ये कॉज एंड इफेक्ट, कार्य कारण संबंध को पुष्ट करने के लिए बताया। ये कार्य शंभु है, कारण है भगवान। बाहरी दृष्टि में जो उदाहरण दिया, इसका मतलब ये है कि भगवान से मानो कि भगवान से शंभु आया, लेकिन शंभु फिर भगवान बन जाए, ये संभव नहीं। इसको प्रमाण करने के लिए एनालॉगी, ये जो उदाहरण दिया गया, इसका प्रमाण करने के लिए कि भगवान से भले ही भगवान से शंभु बना है, शंभु आया है, लेकिन शंभु फिर भगवान बन जाए, ये संभव नहीं। शंभु का लिए संभव नहीं। तो कार्य कारण जो है, कॉज एंड इफेक्ट को पुष्ट बनाने के लिए चर्चा हुआ था, और कुछ नहीं। सो जो चीज नष्ट नहीं होता, निर्विकार रहता है, जो विनष्ट नहीं होता है, चलता नहीं कभी, ये है आपका जो विनष्ट नहीं हो पाता, चलता नहीं, इसका बारे में बताया गया। जहां विनष्ट होता नहीं, निर्विकार निश्चल होकर रहता है, यह अक्षर वस्तु है। तो जीवों का बारे में, जीवात्मा का बारे में, ये भी तो अविनाशी है ना। तो जीवो अक्षर है, बोले ना, इसको बोला जीव तो अविनाशी है ही है, लेकिन जा परम अक्षर, ये अक्षर बोला, लेकिन ये परम ब्रह्म, अक्षरम परम ब्रह्म, जो अक्षर है यो परम वस्तु है। जीवात्मा ये भी, चिदात्मा ये भी अविनाशी है, ये तो ठीक है, इसको नाश करना संभव नहीं है, काटा नहीं जाए, जलाया नहीं जाए, किसी भी हालत से मरना संभव नहीं। तो ये जीव अक्षर है, दया गुरु जी इसीलिए पहले ही सावधान कर दिया, जहां परम अक्षर जगत का मूल कारण, इसको सीधा स्वामी पाद जी ने इसको खुलासा कर दिया। जो परम अक्षर है, जो जगत का मूल कारण है, ये ब्रह्म है। और श्रुति में ये बताया गया, ये हे गार्गी, कौन कह रहे हैं जग्गोबल को, श्रुति में कह रहे हैं, जग्गोबल को कहता है गार्गी को, अपना पत्नी गार्गी मैत्रेयी है, श्रुति में कहता है, लिखा हुआ है, हे गार्गी, ब्राह्मण गण इसको ही अक्षर पुरुष बोला,
ब्राह्मणगण ये इसको ही अक्षर पुरुष बोलता है, जानता है। और स्वभाव किसको बोला जाता है, ये जो अक्षरम परमम ब्रह्म स्वभाव अध्यात्म उच्चते, ये स्वभाव क्या है? बोले ब्रह्म, ये ब्रह्म वस्तु, ब्रह्म भगवान जब ततस्था शक्ति जीव शक्ति को ऊपर सवारी होकर अनंत ब्रह्मांड में अनंत जीव राशि का प्रकटन कर दी और ब्रह्म का अपना ही हिस्सा है, ये जो जीवात्मा है क्या है, ब्रह्म का हिस्सा, मतलब डायरेक्ट हिस्सा नहीं है, शक्ति का अंश। मई भक्ति में ये लिखा हुआ है ना, मामई वंश जीव लोग के जीव भूत समाज सनातन, लेकिन भगवान का डायरेक्ट हिस्सा नहीं है, भगवान का जो शक्ति है शक्ति का हिस्सा है, है? नहीं तो सिद्धांत तो गड़बड़ी हो जाएगा। सो स्वभाव क्या, किसको बोला जाता है, बोले ब्रह्म का अपना ही अंश रूप में जीव रूप में अवस्थान करना, ये स्वभाव। ब्रह्म का अपना ही अंश लेकर जीव भाव, जीव भाव लेकर अवस्थान करना, ये स्वभाव है, क्योंकि एक एक का अलग अलग स्वभाव है। संस्कार बद्ध जीव को अनादि बहिर्मुख, और वो जीव जो जिसका बारे में जीवात्मा बोला जाता है, ये जो जीवात्मा जिसको आत्मा चिद आत्मा जीवात्मा ये शरीर को आश्रय करके भोक्ता का आकार पकड़ कर विराजमान है, वो आध्यात्म शब्द द्वारा संगीत है। अर्थात चिद चिन्मय आत्मा जीवात्मा जो अंदर में है, जिसका साथ माया का कोई ताल्लुक है नहीं, फिर भी माया का संबंध बना के बैठा हुआ है, इसका आत्मा का साथ जोड़ा हुआ जो संबंधित विषय है, वो आध्यात्म शब्दों द्वारा कहा गया। आई बात समझ में, स्वभाव किसको बोला जाता है, मेरे ब्रह्म का ही अपना हिस्सा जो है, अंश है, शक्ति अंश, जीव भाव लेकर अवस्थान करना, ये स्वभाव है। और वो जीव जो आत्मा है, चिन्मय आत्मा, जो शरीर को आश्रय करके भोक्ता का आकार पकड़ करके बैठा हुआ है, जिसका साथ माया का कोई संबंध नहीं तालुका, फिर भी बना के बैठा हुआ है, वर्तमान भोक्ता का आकार लेके बैठा हुआ है, इसलिए इसको आध्यात्म शब्दों द्वारा कथित गया। भोक्ता तो वो नहीं है। ऐसा करके बताया गया जे अक्षरम परमं ब्रह्मो स्वभाव आध्यात्म उच्चते, और भूतो भावत भवो करो, भूतो भावत भवो करो विसर्ग कर्म संहिता, और जलायु मैया का जलायु ये सब लेके भूतगण का भाव अवस्थान उत्पत्ति, जलायु माने जीवों का जो उत्पत्ति का विषय है, अवस्थान उत्पत्ति उद्भव प्रकृष्ट रूप उत्पत्ति, ये जैसे आदित्य से बिष्टि उत्पत्ति होता है, और शरीर का वृद्धि होना, ये सब जो है ये भूत उद्भावत भवो करो विसर्ग कर्म संगीता। और ऐसे बताया गया जिसके द्वारा वह जो संपन्न करता है, अर्थात जीव उत्पन्न करता है, उसको उसका वृद्धि भी होता है, पालन पोषण भी होता है, सब कुछ होता है, और देवताओं का उद्देश्य में जो हवन करना द्रव्य दान करना, ये कर्म, इसको कर्म वाचो सीधा संहिपाद जी ने कहा, इसके द्वारा समस्त कर्मों ये मीनिंग किया गया, इसका नाम कर्म है।
इसका नाम है कर्म। और इसका बारे में विस्तृत व्याख्या अगर होना जरूरी है तो करना जरूरी है। तो एक तमाम एक विशाल विषय है आध्यात्म कर्मों कर्मों का, तो बड़ा इतना लंबा चौड़ा व्याख्या है। तो इसका बारे में जब शुरुआत हुआ था सेकंड दूसरा अध्याय उसमें चर्चा किया था मैंने, कैसे कैसे तमाम जगत चक्र चल रहा है, तमाम जिस कर्मों में लगा हुआ है जगत चक्र चल रहा है, तमाम इस विषय में कैसे प्राणियों का जन्म होता है, कैसे अन्न पैदा होता है, कैसे बारिश होता है, मिट्टी है और बारिश होने के बाद वो जो उसमें जो हमारा फसल है अनाज पैदा होता है, वो अनाज पैदा होने के बाद अनाज जो जीव लोग खाता है वो उसका बाद उसको बीज उत्पन्न होता है, उसका बाद वो बीज आधान होता है सही जगह पर, उसका बाद संतान का उत्पत्ति होता है, तमाम ही जगत चक्र का बड़ा एक एक बड़ा हिसाब किताब है। और ऐसा है भक्तिविनोद ठाकुर जी ने थोड़ी सी शब्दों में बताया, भक्तिविनोद ठाकुर जी ने बताया भगवान कह रहे हैं कि अक्षर तत्व अर्थात नित्यो विनाश रहित जो तत्व है ये है अक्षर तत्व। और इसके बाद एवं अवस्थान्तर शून्य तत्व ही ब्रह्म है, जो अक्षर तत्व है अर्थात नित्य अविनाशी और अवस्थानांतर ट्रांसफॉर्मेशन संभव नहीं, विकार संभव नहीं, ये तत्व ब्रह्म है। और भक्त ये परब्रह्म का व्याख्या किया भक्तिविनोद ठाकुर, ये ब्रह्म तत्व है। लेकिन परब्रह्म का शब्दों के द्वारा भक्तिविनोद ठाकुर व्याख्या किया, परब्रह्म शब्दों के द्वारा केवल नित्य सविशेष भगवत स्वरूप भक्तिविनोद ठाकुर जी ने परब्रह्मों का शब्दों के द्वारा भगवान का जो नित्य नित्य विशेष स्वरूप जो है भगवत स्वरूप को ही इंडिकेशन किया है। और आध्यात्म के शब्दों के द्वारा चिद वस्तु नित्य स्वभाव, आध्यात्म शब्दों के द्वारा चिद वस्तु का नित्य स्वभाव विशेष को आध्यात्म शब्दों के द्वारा चिद वस्तु नित्य स्वभाव एक विशेष द्वारा जड़ संबंध रहित शुद्ध जीव के लक्ष्य करिए। पहले व्याख्या किया भक्तिविनोद ठाकुर भी कह रहे हैं कि जीव जीवात्मा का साथ माया का जड़ जगत का कोई संबंध नहीं है। भक्तिविनोद ठाकुर भी ये कह रहे हैं ये विशेष के द्वारा व्हाट इज द स्पेशलिटी ऑफ आध्यात्म तत्व का, ये विशेष द्वारा आत्मा का जड़ संबंध रहित जो शुद्ध जीव उसका जो फंक्शन है इसको इंडिकेशन किया गया। ऐसे भक्तिविनोद ठाकुर भी थोड़ी सी शब्द में कह दिया कर्मों से ही भूतगणों का कर्मों से ही भूतगणों के द्वारा जीव का स्थूल देह निर्माण संसार चक्रो, ऐसे तो आत्मा का तो जन्म मरण तो नहीं है, समझना जरूरी है आत्मा का तो जन्म और मरण तो नहीं है, तो जन्म किसका है बोले कर्म हैते, कर्म से जो कर्म यज्ञ चल रहा है ना, कर्म चक्र चल रहा है अनंत ब्रह्मांड में, ये कर्म चक्र के द्वारा ही भूतगणों का जन्म लेना ये संसार निर्माण, क्योंकि अगर जड़ शरीर नहीं है तो संसार किस काम का है। इसीलिए तज्जन्य कर्म को भूतोद्भव करो भी विसर्ग भक्तिविनोद ठाकुर इसीलिए व्याख्या किया ये कर्मों को क्यों कि कर्मों को क्यों भूतोद्भव करो विसर्ग बोला। अर्थात जितना सारे भूतोग्राम का उत्पत्ति विलय ये जो रिलेटेड विषय है
इसीलिए बोला क्योंकि ये भूतोद भगवत करो विसर्ग कर्म संगति, जीवों का उत्पत्ति, जीवों का रहना, वृद्धि होना, कर्म जो कुछ भी काम में लगे रहते हैं सब कर्म है। संसार में एक एक जीवात्मा का जन्म होना, पैदा होना, उसका पालन पोषण, उसमें उसका बाद फिर मरना, तमाम चीजें चलते रहते हैं। ऐसा करके भक्तिविनोद ठाकुर जी ने सुंदर व्याख्या की। और कभी अगर अलग से चर्चा किया था तो हो सकता आध्यात्म तो क्या है, कर्म क्या है, ये ब्रह्म क्या है, अलग से बहुत समय लगता है। और चार नंबर श्लोक के जाके आगे चलकर प्रश्न कर रहा है, ये अधिभूतम खरो भाव पुरुषश्चाधि दैवतम अधियोग्यो अहमेवात्रो देहे देहो भृतम बरह। देहधारी जीवों का लिए अधिभूत क्या है, अधियोग्य क्या है, ये सब समझा रहे हैं भगवान। ये अधिभूतो खरो भाव, अधिभूतो खरो भावो, भगवान कह रहे हैं कि हे देहोधारी गणेर मध्य श्रेष्ठ, हे देहोधारी गणों में श्रेष्ठ है हे अर्जुन, क्षणभंगुर जो शरीर है, क्षणभंगुर जो शरीर है पदार्थ, ये अधिभूत हो। जैसे आपको अगर पूछा जाए महाराज बैंक का बंगला क्या है, बैंक क्या उत्तर दोगे? कोई अगर बंगला व्याकरण पढ़ा है, संस्कृत व्याकरण, उसको थोड़ा जानकारी होनी चाहिए, बाकी आदमी कैसे उत्तर दे? बैंक का बंगला है कोष, और बैंक का ना रुपया जहां रहता है, रुपया पैसा ये कोष है, हैं? और तमाम जो कोष है एक जगह इकट्ठा है, कोषों का समीप में जो है वो अधिकोष, समझा? अधिकोष अधिकरण। सो ये देहोदारी शरीर में श्रेष्ठ है अर्जुन, एक क्षण भंगुर जो देहादि पदार्थो, ये पंचभूत का जो समाहार है ना, पंचभूत का ही तो है, खिति अपो तेज मरुद्भूम, ये शरीर क्या चीज है, खिति अपो तेज मरुद्भूम, पांच भूतों का, इसीलिए अधिभूत, भूतों का समाहार जहां अधिभूत है, तमाम भूत है उसमें, भूत मतलब ये पंचभूत जो है, इसलिए अधिभूत इसका द्वारा बना हुआ है। इसलिए क्षणभंगुर जो देहादि पदार्थ हो अर्जुन, ये अधिभूत है। अधिदैव तो शब्दों में देवगणों के अधिपति विराट पुरुष, अधिदैव तो क्योंकि जितना सारे देवता है उसका मास्टर है, उसका कंट्रोलिंग जो कर रहा है वो महाविष्णु, सो अधिदैव तो देवताओं का भी माथे के ऊपर, देवता जिसका बात सुनने के लिए तैयार है, मजबूर है। सो अधिदैव तो शब्दों के द्वारा देवता गणों का अधि विराट पुरुष, विराट पुरुष मतलब कर्ण और नवसाई विष्णु, ये सारे कंट्रोलिंग इसका हाथ में। और इसी शरीर में अलग अलग जो शरीर है जीवों का जो अलग अलग एक शरीर पकड़ कर बैठा हुआ है, ये शरीर का अंदर में अधियोग्य मैं हूं। योग्य किसके लिए कर किया जाए, योग्यों का माने क्या है, काल व्याख्या किया था, योग्य किस लिए करना जरूरी है, क्यों करे, क्या मकसद है योग्यों का? अगर कोई पुरुष नहीं है, योग्यों का फल लेने वाला नहीं है, योग्यों का अगर फल देने वाला कोई नहीं है,
तो क्या करे, सद्योग को लेके क्या करे। ये शरीर के अंदर भगवान कह रहे हैं कि अधिजोग मैं हूं, जीव जो यज्ञ लगे हुए हैं, कर्म यज्ञ में लगे हुए हैं, उसको जानकारी नहीं है कि मैं हूं, मैं हूं अंदर में परमात्मा का रूप में। तभी ये तमाम दुनिया का यज्ञ चल रहा है उसका माने रखता है। ये जीवों को पता ही नहीं है ये तुम सब किया कर्म में लगे हुए हूं। इट इज वन कैन यज्ञ, सृष्टि यज्ञ, संसार यज्ञ, विश्व यज्ञ चल रहा है। इसमें अगर मैं नहीं हूं तो किस काम का यज्ञ? तो यज्ञ जीवात्मा सब कर रहा है, इसको पता नहीं कि अंदर में मैं बैठा हुआ हूं। जो कुछ भी करो मेरे लिए करो, मेरे को मान के करो, मेरे को सामने रख कर करो, अरे किसी को पता नहीं। भगवान कह रहे हैं तो देखो मैं क्या करूं, ये शरीर का अंदर में अधिजोग्य, अधिजोग्य मतलब अंतर्यामी रूप में बैठा हुआ तदधिष्ठान पुरुष खिरद गसाई अनिरुद्ध विष्णु परमात्मा का रूप में हर घट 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 में बैठा हुआ है। परमात्मा का रूप में हर घट घट में बैठा हुआ है भगवान, ये मैं हूं। तो ये जो है बड़ा सुंदर व्याख्या है। ऐसा करके अधिभूतम खरो भावो, अधिभूतम खरो भावो आ पुरुषस्य अधिदैवतः, अधियोग्यो अहम एवात्रो, अधियोग्यो अहम एवात्रो देहे देहो भृतांबरः। ये बड़ा लंबा चौड़ा व्याख्या होनी चाहिए लेकिन समय तो नहीं है चार। और अगले श्लोक में भगवान कह रहे हैं कि अंत काले च माम एव स्मरण उक्ता कलेवरम या प्रयाति स मदभावम याति नात्रो नास्ति अत्रो संशय हो। क्या बताया फिर से सुन लो, अंत काले च माम एव स्मरण चलन गच्छन सपन ससन एस क्रियमान पद, क्रियमान पद इसमें करते करते चलते चलते खाते खाते ये माने आता है संस्कृत में है। चे अंत काले च माम एव स्मरण उक्ता कलेवरम, जो मेरे को स्मरण करते हुए शरीर छोड़ता है अंत अंतिम समय पे, यो प्रयाति, प्रयाति मैंने छोरी छोर के जाने वाला जो जाता है सौ मदभावम जाति है, वो मेरा ही मेरा भाव को प्राप्त कर लेता। सौ प्रयाति इधर जो प्रयाति सौ मदभावम जाति, ये मेरा भाव को ही प्राप्त करता है। नास्ति अत्रो संशयो, नास्ति अत्रो संशयो हो, इस विषय में कोई गुंजाइश नहीं, कोई संशय नहीं है, एकदम पक्का बात है। अंत काले चमाम एव स्मरण उक्ता कलेवरम यह प्रयाति स मदभावम याति नास्ति अत्र संशयः। भगवान कह रहे हैं कि और मरण का समय में जो हमको स्मरण करते करते अपना शरीर को छोड़ता है वो हमारा ही रास्ता में जाता है। मदभावम जान, मेरा भाव को ही प्राप्त करता है, हमारे ही भाव को प्राप्त कर। मेरा भाव मतलब मेरा भाव मतलब मेरा भक्तों का भाव, मेरा भाव मतलब मैं भगवान बन गया, ऐसा तो नहीं, ऐसा हो ही नहीं सकता। स
सो मेरा भाव को प्राप्त करता है, इसमें कोई संदेह है नहीं। और अंतिम में ये बड़ा बड़ा इंपॉर्टेंट श्लोक है, ये 6 नंबर, ये बड़ा सुंदर श्लोक है, बहुत ध्यान देना चाहिए इस पर। जंग जंग बाउपी स्मरण भावम त्यजति अंति कलेवरम, जंग जंग बाउपी स्मरण भावम। जो जीवात्मा जीवात्मा विशेष करके मानव जाति का मन जो है, कोई आदमी का मन जो है, हजारों लाखों विषय में बिखड़े हुए है, हजारों लाखों विषय में बिखड़े हुए है, स्कैटर्ड। अब ये कैसे संभव हो सकता है? देखो, जंग जंग बापी स्मरण भाव, मरने का साइन में जो आदमी जो चिंतन करते हुए शरीर को त्यागता है उसका ही भाव प्राप्त करता है। जो कुत्ता, जो घर में कुत्ता पलता है, कुत्ता का चिंतन करते करते शरीर छोड़ दे, कुत्ता हो गया आएगा। जो चीज लड़की का चिंता करते करते का शरीर जो लड़की होगा, ऐसा ही नियम है। सो जंग जंग बापी, जंग जंग बापी स्मरण भावम त्यजति अंत कलेवरम, जो जो भाव लेकर शरीर को त्यागता है, शरीर छोड़ता है, जो जो भाव लेकर शरीर जो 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 चिंतन लेके, क्योंकि बिना चिंतन तो कोई रह नहीं सकता। महात्मा लोगों का साथ आम आदमी का इसमें डिफरेंस है, पार्थक्य है। ये महात्मा लोग हर वक्त अप्राकृत धाम नाम परिकर वैशिष्ट्य इसका चिंतन में लगे रहते, और तनिया का आदमी दुनियादारी का चीजों में लगन लगा के, या कोई लड़की का चिंतन कर, कोई लड़का का चिंतन, कोई बच्चा का चिंतन, कोई बीवी का चिंतन, बहुत सारे प्रमाण है पुराण में, बहुत सारे प्रमाण है। जम जम बापी स्मरण भाव, जो जो चिंतन शरण करते करते शरीर त्यागता है, जंग जंग बापी स्मरण भावम त्यजति अंत कलेवरम, अंतिम में जो शरीर छोड़ता है, त्वम तमे वैत्री कंत्यो सदा तद्भाव भाविता। ये तो ऐसा चिंता करते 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 क्या करे हे कंत्यो, अंतिम समय में हे कंत्यो, हे अर्जुन, हे कंत्यो, अंतकाल में अंतिम समय में जो व्यक्ति जे भाव स्मरण करते करते अपना शरीर को छोड़ता है, वो सर्वदा उसी उसी भाव में, उस भाव में निविष्ट होने के कारण, मजगूल निविष्ट होने के, एब्जॉर्बिंग निविष्ट मतलब एब्जॉर्बिंग रहने का कारण, उसी उसी उस व्यक्ति उसी उसी तत्व को प्राप्त करता है। समझा? जो जिस तत्व को समझ चिंता करते करते शरीर छोड़े तो उसको वही तत्व को प्राप्त करेगा, और कुछ नहीं। जंग जंग बापी स्मरण भावम त्यजन त्यजति अंत कलेवरम त्वं तमेवैत कंतियो सदा तद्भाव भावितः। इसीलिए भगवान 7 नंबर श्लोक में, अगले श्लोक में बता रहे हैं कि सावधानी होनी चाहिए, क्योंकि कब मौत आ जाए। इसीलिए प्रभुपाद जी कह रहे हैं कि कभी भी दूसरा बातें मत बोलो, दुनियादारी का बातों में व्यस्त, दुनियादारी का चिंता में बातों में व्यस्त रहते हो, लेकिन मौत कब आ जाए किसी का कोई पता नहीं है, इसीलिए इसका रिक्स नहीं लेना। प्रभुपाद कहते थे कौन पता है मरने के टाइम में कौन क्या चिंतन करके, ओ तो कुत्ता बिल्ली जन्म हो जाएगा, बहुत मुश्किल। इसलिए मरने का समय जो जीवात्मा अंतिम घड़ी में पहुंच जाते हैं, हर वक्त जो ज्ञानी गुणी लोग रहते हैं, अम्मा जी अभी दूसरा बातें मत करो, भगवान का चिंता करो, छोड़ दो बाकी चिंता, अरे हमारा पोती कहाँ गया, उसको बुला, उसका बुला, अरे
उसको बुला उसको बुला। एक मजा सुना था गुरु भर को किसका मुख से सुना भूल गया। एक लाला जी सेठ जी, सेठ जी का गोडाउन है, बोले गोला है, बादाम का गोला, दाल का गोला, चाल का गोला, पूरा गोला है, राइस का गोला पूरा है। और सेठ जी अंतिम घड़ी में पहुंच गया, पूरा जी राजस्थान से आने का बाद तमाम जीवन जिंदगी इसी में बिजनेस में लगा दिया। और आदमी जहाँ एनर्जी लगाता है उसका आसक्ति वहां चलता है। भक्ति वाला पितृ को सिंह ये भी कहते थे, ये पक्का बात है, ये कोई कहने का बात नहीं है। जो जिस वस्तु में, जो व्यक्ति जिस वस्तु में, जिस वस्तु में, जिस व्यक्ति में एनर्जी देता है उसका आसक्ति उसमें लगता है। पैसा कमाने में कष्ट करोगे तो पैसा का आसक्ति हो, धन दौलत कमाने में, रक्षण में आसक्ति करो, एनर्जी दोगे तो आसक्ति हो, गुरु वैष्णव एनर्जी दो तो गुरु वैष्णव में एनर्जी। बावन गोस्वामी महाराज मजा करके कहते थे गुरु वैष्णव से लोन लेना चाहिए, उधार उधार। बावन गोस्वामी महाराज मजा करके कहते थे जे गुरु वैष्णव से उधार लेना जरूरी है। क्यों? बोले उधार उधार अगर हम दे नहीं पाए, चुका नहीं पाया, उधार लिया अगर चुका नहीं पाया तो उसी वैष्णव के पास हमको जाना है। बावन गोस्वामी महाराज मजा करके कहते थे अरे उधार लेना है तो गुरु वैष्णव के पास लेना है, तो उधार चुकाने के लिए जाना पड़ेगा जी, बोल जी कहाँ जाए बेचारा, तो इसलिए जरूरी है। तो ये मजे मजे के कहानियां याद आ गया, ये सच्चा बात है, सुना है बचपन में सुना था। एक सेठ जी का गोला है, तमाम जीवन जिंदगी चाल डाल एनो बादाम इसका गोला में दे दिया तो गोला में आ सकती है। तो अभी गद्दी में बैठना मुश्किल है क्योंकि अंतिम घड़ी है, सेठ जी जा रहा है, लाला जी जा रहा है अभी जगत छोड़ के, अंतिम समय है। क्या हुआ बोले जाने का घड़ी पहुंचा तो सबको बुलाया, सब नाम पुकार के, नाम याद है सब, ये सब याद है, कितना रुपया बैंक में है वो सब याद है, कितना रुपया उधार है किसका, सारे उपदेश दे रहा है, एडवाइस कर रहे है, ए उसका बाद इतना रुपया इस खाते पे है ले लेना, सब उपदेश दिया। और जब एकदम अंतिम समय है तो बोले पोता पोती सबको बुलाया, सब आया, एक अकेला आदमी था, अब बढ़ के संसार का फैमिली मेंबर हो गया 48, इतना चलो पोता पोती उसका पोती, अभी बोल रहा है कि देखो अरे सारे के सारे इधर आ गया तो गोदी में कौन है, गोदी में कौन नहीं है, गोदी में जा एक आदमी बैठ। तो ऐसा मजा का कहीं, मरने का समय है अभी भी उसका गोदी का चिंतन है, गोदी में कौन बैठ, सब आ गया तो गोदी में कौन है, गोदी में कौन बैठेगा, ऐसा ही है दुनियादारी का विचार ऐसा है। भगवान इसलिए उपदेश कर रहे हैं तस्माद सर्वेशु कालेशु माम मनुस्मर युद्ध च। भगवान अर्जुन को बोला, अर्जुन को सामने रखकर ही हमको शिक्षा दिया, अगर तुम किसी दूसरा चिंते में व्यस्त हो और इसी समय में मौत आ गया तो हो गया छुट्टी, तमाम दुनिया में भजन किया तुमने इतना कष्ट करके, भगवान का स्थिति नहीं है। अंतिमे नारायण स्थिति, अंतिम में नारायण स्थिति है, अंतिम में अगर भगवत स्थिति नहीं है तो क्या काम का, कैसा भजन हुआ, अंतिम में अगर भगवत स्थिति नहीं भाई तो कौन सी भजन हुआ। तो श्रुति अविश्रित कृष्ण पदार बिंदयोर खिनोति अभद्राणी च संतनोति सतत शुद्धि परमात्म भक्ति ज्ञानंच विज्ञान विराग युक्तम। से अविश्रित कृष्ण पदार बिंदयोर ये ध्यान देके याद रखना, इसको भूलना नहीं कभी, दादी माँ याद रखना हर वक्त। बोले इसमें लिखा हुआ है जे मरने का समय भगवान को भूल गया तो सारे बेकार हो जाएगा, क्योंकि भजन का मकसद ही है अंतिम स्थिति रखना। अविश्रित कृष्ण पदार विंदयोर
khinoti abhadrani cha sanktanoti asatasya suddhim paramatma bhaktim gyananch virag gyananch vijnana virag yuktam gyan vijnana vairagya samam satah prakat ho jayega avishyat krishna padar khinoti abhadrani sare amangal ko nash karne wale hain kuch nahi amangal bachega mangali mangal bhagavat sri तो भगवान कह रहे हैं कि देखो तुमको हर वक्त शरण रखना चाहिए। तुम जो युद्ध करने का टाइम में अगर सोचोगे पितामह कर्णों को हराना मुश्किल है और लड़ाई करते समय मेरे को भूल गया तो हो गया। इसलिए ये जो एडवाइस है हमारा सुनो। तस्मात सर्वेशु कालेशु माम मनुस्मर युद्ध चो हर वक्त मेरे को चिंतन करना और युद्ध करना। अरे दोनों काम एक साथ क्या थोड़ी होता है? क्या लड़ाई करे और तुमको चिंता करे कैसे हो सकता? पर हाँ हो सकता, क्यों नहीं हो सकता, क्यों नहीं हो सकता बताओ। हम दो चार उदाहरण दे देंगे, हो सके नहीं कैसे? एक माताजी गांव गांव का रहने वाली, वो दुधिया आई, मिल्कमैन दूध देने वाले आए, उसका था अगले महीना में कितना दूध हुआ था उसका पैसा हिसाब कर रहे हैं, समझा, और बच्चा को गोदी में लेकर अपना स्तन पिला रही है, समझा, और उसका साथ उसका जो चॉपर है सब्जी अमानिया करने वाले जो इंस्ट्रूमेंट है उसमें बैठ के सब्जी अमानिया कर रही है। तो एक तो मुख में हिसाब कर रही है मिल्क का दूध का, एक तो बच्चा को पिला रही है स्तन, और तीसरा है सब्जी अमानिया करने के टाइम में सब्जी अमानिया कर रहे हैं, और इस टाइम पे हर वक्त ध्यान देते हुए हर वक्त ये ध्यान देते हुए कर रहे हैं कि कहीं ना मेरा हाथ कट जाए। भले ही तीन काम एक साथ कर रहे हैं लेकिन ध्यान तो इस बात पर है कि ये छुरी पे या तो बट्ठी पे, हमको हमारा बंगला में बट्ठी बोलता है, काटा, इसमें हमारा हाथ ना कट जाए, हर वक्त ध्यान है। जब भी तीन चीजों में अपना मन को लगाया फिर एक चीज में एकदम बहुत टक्कर लगा के टकटकी लगा के चिंता कर रहा है कि नहीं कोई गलती तो नहीं हो जाए तो उसमें का हाथ कट जाए, तो संभव नहीं है। ये बेकार की बात है। बहुत सारे उदाहरण है। प्रभुपाद जी हरिनाम कर रहे हैं, प्रभुपाद जी ढाका में आज से 70 साल पहले का बात, 70-80 साल, प्रभुपाद जी ढाका शहर में एक जगह का नाम है झूलनबारी। झूलनबारी शहर में प्रभुपाद जन्मादस्य यतो अन्वयादितराश्य श्लोक का व्याख्या कर रहे हैं। अब बोलो व्याख्या करने जाए तो दूसरा चीजों में चिंतन चले जाए तो कैसे व्याख्या हो सकता? कभी हो सकता क्या? असंभव है। लेकिन प्रभुपाद जी का मन राधा गोविंद का चरण में, गौरंग मपा चरण में हर वक्त व्यस्त है। उसने हरिनाम कर रहे है एक महीना, कार्तिक महीना एक महीना लगातार प्रभुपाद व्याख्या कर रहे हैं जन्मादश श्लोक का, एक ही श्लोक का जन्मादश श्लोक का व्याख्या कर रहे हैं, और प्रभुपाद एट द सेम टाइम हरिनाम महामंत्र करो, लाखों लाखों हरिनाम कर रहे हैं, हरे कृष्ण कर रहे हैं। वो का क्या सबको के लिए संभव है? किसके लिए संभव है बताओ, किसके लिए संभव है? तो अर्जुन के लिए उपदेश कोई बेकार नहीं है। ये उपदेश बड़ा अनोखा उपदेश है कि ताकि हम भिक्षा करने जाए, मटका लिए भिक्षा करने जाए और पाठ करने जाए और कुछ भी करने जाए, रसोई करने जाए। ये मैं भी सिखाया था मठ में, है मेरा विरुद्ध में आंदोलन भी हुआ था, लेकिन मैंने बोला देखो ऐसा नहीं होना, होगा नहीं, रसोई घर बंद करो,
एकदम ब्रह्मचारी लोग एकदम पक्का, कोई स्मेल ना आए जगन्नाथ मंदिर का माफे, और बिना खाए अंदर में जाओ रोसी करने के बाद खाना, ये सब शिक्षा कोई आजकल का जमाने में पान पालन करने के लिए तैयार नहीं है। इसलिए भगवान को भी प्राप्त करना मुश्किल है, कैसे प्राप्त करे, नियम नहीं पालन करे तो भगवान को कब से प्राप्त, विधि मार्ग में पालन नहीं करना चाहे राग मार्ग में कैसे जाए बेचारा। हैं सुबह उके सुबह सुबह में देखा, मैंने देखा जगन्नाथ पुरी से आ रहा था रथ यात्रा का टाइम में, उधर कथा चल रही तो बहुत कथा, गला हमारा वॉयस चोक्ट हो गया। और जो भी है ट्रेन में आने का टाइम में एक महाराज हमारा अगले काटा सीट है ना साइड सीट, उसमें मैं ऊपर था, और मैंने हैरान हो गया, इतना सुंदर शास्त्र जानता है, विचार बनाता है और शास्त्रों का ज्ञान है, लेकिन सुबह में उठकर नहा धोआ कुछ नहीं किया, मैं गुरुजी से सीखा, गुरु वैष्णव से मैं सीखा, और खाना शुरू कर दिया 6:30-7 बजे। हम बोले तो कैसे, पूजन भी नहीं किया कैसे कर सकता है, जो भी है चलो एक बात नहीं, तो ये करके खाना चाहिए, विधि मार्ग पूरा पालन करके उसका बाद राग मार्ग ये प्रोजा, भूख लग गया 6:30 बजे, तुम्हारे 6:30 बजे टट्टी भी आपका हुआ नहीं, नहा भी नहीं, कैसे आप करोगे, ये तो नियम चलेगा नहीं ना। तो माधव गोसी महाराज हमारा गुरु महाराज का साथ हमारा तिबिक हमारा वही केशव प्रभु पुरी में रह आसाम का, ओह कितना बोले बाबा मैंने देख लिया ये दो महापुरुष का साथ चलते समय हमारा खटिया खराब हो जाता, क्योंकि तो पिएगा नहीं रस्ते में, हम तो प्यास पा जाता वो खाएगा भी नहीं माधव गोसी महाराज, तो भक्ति वाला भक्ति प्रमोदपुरी सिंह महाराज हमारा तो भूख लग जाता है क्या करूं तो ये सब जो है सो हर वक्त जहां भी चलो, ट्रेन में जाते समय तित्थ गोसी महाराज कृष्ण ही तो चतुर्मुख हाय कृष्ण सेवन मुख ये करते थे बामन गोसी महाराज, ये लोग ये जो शिक्षा है बोले देख ये ट्रेन में चलते समय फिर भी हमार स्मृति खो जाए वे ठीक नहीं है, तो ट्रेन में मैं ट्रेन में नहीं हूं, मैं गौरिया मठ में, मैं नवद्वीप में हूं। एक बार तो हरिद्वार में ऐसा भी हुआ, महाराज जी का उधर हरिकथा थोड़ा बहुत शास्त्र भी उतना अच्छा नहीं है हरिद्वार में जिस कंखल में बहुत सारे कथा चला, मैं पहले कथा चली तो उस समय में महाराज को एक व्यक्ति आके क्या फल दिया, क्या याद नहीं है फल दिया कि, लेकिन दिया कुछ है, महाराज कह रहे हैं कि मैं तो नवद्वीप में हूं, बोले इसीलिए मेरे को आज सब्जी क्यों लाया, मतलब फल क्यों लाया आज, बोले आज तो महाराज एकादशी, बोले मैं तो आज एकादशी नहीं पर हूं क्योंकि मैं नवद्वीप में रहता हूं, मैं नवद्वीप का टाइम टेबल जो है मैं नवद्वीप में रहता हूं। तो एक खुलासा हो गया, अगर साधु गुरु वैष्णव मेंटली धाम में रहे तो इतना टाइम का हिसाब बहुत मुश्किल है, मानस विचार में अगर कोई धाम में रहे तो इसका लिए कोई हर्जा नहीं, वो काल ये करे उपवास, परसू ये करे एकादशी, उसका लिए 2 दिन बाद ये कैसा हो सकता, 1 दिन बाद ऐसा कैसे हो सकता, समय समय तो चलेगा। तो बामन गुस्से में कहते थे आज मेरे लिए एकादशी नहीं है, काल एकादशी है, जा मैं नवद्वीप में रहता हूं। तो ये जो इसमें एक शिक्षा आता है, ये भंगुसी महाराज बोला तो ठीक है आपको समझ में आया, लेकिन बाकी जो गुरु वैष्णव बोला नहीं आपको, वो लोग मानस भाव में वृंदावन में रहता है हर वक्त, वृंदावन में नवद्वीप धाम में रहता है मानस रूप में। तो इसका लिए तस्मा वो हरिकथा बोले कि भिक्षा करे, कि रसोई करे, कि बर्तन घिसे, कुछ भी करे, इसका लिए तो एक ही विचार है, हर वक्त भगवान और गुरु वैष्णव का चिंतन में लगे रहते हैं, इसका कोई दूसरा चिंतन है ही नहीं, क्योंकि इतना तत्व विज्ञान का विचार जो है आप मामूली नहीं समझना। ये जो केशव गोसीमा है, बामन गोसीमा है,
श्री इतना जो तत्व विज्ञान को खुलासा करते थे, हर जब भी बोलो शुरू कर दिया, ये कहां से आता था। इसका मतलब ये है ये लोग चाहे हरि कथा अभी बोले और 5 घंटा मौन रहे, हरिनाम करे, कुछ भी करे, रहता तो है धाम पे, रहता तो है प्रभुपाद भक्तिविनोद ठाकुर का साथ, अर्थात गुरुवर के साथ तत्व विज्ञान के साथ जोड़ा हुआ है। कभी भी ये लोगों का अंदर में तत्व विज्ञान का छुट्टी नहीं है, हर वक्त चल रहा है, मानो कि हर वक्त अंदर में हरि कथा चल रहा है, तभी तो हो सकता है ना। नाटकबाजी कहाँ तक चले। कोई अगर कहे कि महाराज हम सारा जिंदगी में यू नो बहुत सारे घटिया काम किया, बहुत सारे फालतू काम किया बहुत सारे, और अंतिम समय में भगवान को चिंतन कर लेंगे, उतना आसान नहीं है, उतना आसान नहीं है बेटा। तमाम जिंदगी भजन नहीं किया और अंतिम समय में तू भगवान को शरण कर लोगे, ये संभव नहीं है, ये हो ही नहीं सकता, कैसे हो सकता। क्योंकि जो स्मरण करोगे वही चिंतन में आएगा, भगवान का यही विधान है। यहां तक कि गजेंद्र मोक्षण का बारे में भी भगवान बताया, गजेंद्रों को भगवान आशीर्वाद करके बता दिया, और नृसिंहदेव भी प्रहलाद महाराज को बता दिया, तंचो मंचो स्मरण काले हैं ए तंचो मंचो स्मरण काले कर्म बंधात प्रमुच्यते। नृसिंहदेव प्रहलाद महाराज को कह दिया, तंचो मंचो तुम्हारा हमारा जो चिंतन कोई करेगा, तांचो मांचो स्मरण काले तुम्हारा और हमारा बारे में जो चिंतन करे उसका लिए कोई बंधन नहीं टिकेगा। तांचो मांचो स्मरण काले कर्म बंधात प्रमुच्यते, कर्म बंधात मुच्यते नहीं है। भगवान ये नहीं कहा कि कर्म बंधन से मुच्यते मुक्ति हो जाए, ऐसा नहीं बोला। कर्म बंधात प्रमुच्यते प्रकृष्ट रूप में, प्रमुच्यते मुच्यते मतलब साधारण मुक्ति, प्रमुच्यते मतलब विशेष रूप से कर्म का बंधन का गंदगी भी नहीं रहने वाला। कर्म बंधात प्रमुच्यते, सोच लो क्या बात है। गजेंद्र को भी भगवान ये आशीर्वाद किया, बोले देखो सुबह उठकर जो व्यक्ति तुम्हारा और हमारा बारे में गजेंद्र मोक्षण का बारे में सोचेगा, भगवान ने आशीर्वाद कर दिया, देखो गजेंद्रो जो तुम्हारा और हमारा बारे में सुबह में तुम्हारा हमारा बारे में सोचेगा, थोड़ देर के लिए आंखें मुद के चिंतन करे कि गजेंद्रो को मैं मुक्त करने के लिए एकदम गरुर का पीठ से छलंग लगा के आ रहा हूं चक्रपाणी, ये अगर कोई चिंतन करे, ददामी विमलम बुद्धि योगम, इसको हम विमल बुद्धि योग देते, इसको हम इसको मरने के टाइम में अवश्य, ये बाधा है भगवान का, ये भगवान का बाधा है, बाधा तोड़ नहीं सकता भगवान। भगवान बोल रहे हैं जे इसको ददामी विमलम भक्ति योगम, इसको हम विमल भक्ति योग देते, हम देते हैं, इसका चित्त निर्मल होके चले जाए, देखो ये बाधा है। तो ये बड़ा खुलासा हुआ कि हर दिन भर पैसा का चिंता, केस का चिंता, पैसा का चिंता, विषय का चिंता करो तो जितना भी हरि कथा सुनो तो क्या काम का। हरि कथा तो अपना जिंदगी में अपनाओ, हरि कथा सुनने का मतलब है अपना जिंदगी में ये सब आचरण जो उतारो, उतारने का कोशिश करो। तस्माद सर्वेशु कालेशु, भगवान कह रहे अर्जुन सावधान, युद्ध करने का टाइम पे अगर तेरा अंदर में अहंकार है कि मैं युद्ध करने वाला हूं तो यह युद्ध कोई काम का नहीं है। मैंने दिखा दिया अर्जुन युद्ध मैं कर रहा हूं, निमित्त मात्र भव सभ्य, हे सभ्यसाची तुम इंस्ट्रूमेंट बन जाओ, निमित्त बन जाओ, सब तो मैं करके रखा, देख लो सब मर के रखा, किसको तीर चलाओगे, किसको मारोगे, पितमा विश्व द्रोणाचार्य सब मर के रखा मैंने, कर्णो जयद्रथ सब मर के रखा, देखो तुम क्या मारोगे। त
इसलिए मेरा उपदेश है तस्माद सर्वेषु कालेषु माम अनुस्मरो युद्ध च, तुम युद्ध करने का टाइम में मेरे को नहीं भूलना। अरे महाराज युद्ध इतना घोर कर्म है, इतना विपत्ति है, कैसे कैसे आप आपको चिंता करें। बोले ये करना ही पड़ेगा, इट्स ए मास्ट, ये करना ही पड़ेगा, इसका कोई अल्टरनेटिव नहीं है कि महाराज अभी युद्ध कर रहा है, भीषण कर्म है, इसमें कैसे याद बना के रखे। बोले रखना पड़ेगा। अभी श्री कृष्ण पदार बिंद खिनोती अभद्राणी चंतनोती, ये करना ही पड़ेगा, नहीं तो होगा ना, सारे बेकार हो जाएगा। तस्माद सर्वेशु कालेशु मम अनुस्मर युद्ध चो, हमको हर वक्त चिंता करते रहो और युद्ध भी करो। हम हमारा चिंतन छोड़ दोगे तो युद्ध में विपत्ति आ सकता। और मर्जार्पितो मई अर्पितो मर्जार्पितो मनोबुद्धिर ममे वैशी असंशय, मेरे में मन लगाओ, मई अर्पित मर्जार्पित मतलब मई अर्पित मानो, मेरे में आपका मन बुद्धि सब अर्पण करके रख दो। और ऐसा अगर कर सकोगे तुम, अगर तुम सक्सेसफुल है, अगर आप सक्सेसफुल है तो जरूर मैं वादा करता हूं तो ममे वैशेषी न संशयो, मेरा पास ही आओगे, मेरे को ही प्राप्त करोगे, इसमें कोई शक नहीं है, कोई शक नहीं है इसमें, मेरे को मेरा पास ही आओगे। तस्मात सर्वेषु कालेषु मम अनुस्मरो युद्ध च मज्जार्पित मनोबुद्धिर् मये मयि ममे वैश्वसी असंशयो। अभ्यास योग युक्तेन चेतसा नानुगामिना परमं पुरुषं दिव्यं याति पार्थानुचिन्तयन्। आई बात समझ में, कैसा सुंदर भगवान कह रहे हैं कि ऐसा करके अगला दिन इसका व्याख्या हो पाएगा। अभ्यासो योगेन अन्ना सॉरी अभ्यास योग युक्तेन अभ्यास योग युक्तेन चेतसा नान्यगामिना परमं पुरुषम दिव्यम याति पार्थानुचिन्तयो। मेरा चिंतन करते करते जो परम पुरुष दिव्य है मेरे को ही प्राप्त करोगे, क्योंकि अभ्यास योग अगर बना के रखोगे और जो चेतना चेत चेत चेतसा नान्यगामिना मैंने नो योर चेतना नो नॉट डाइवर्टेड, आपका मन बुद्धि चित्त अहंकार जो एक जगह है हमारा चरण में, चेतसा माने चेतना के द्वारा अगर कोई विपत्ति बुद्धि आए दूसरा चीजों में भटक जाए तो होगा नहीं। चेतसा नान्यगामिना अगर चेतना किसी जगह नहीं गया, एक एक स्थान पर टिके रहे, परमं पुरुषम दिव्यम याति पार्थानुचिंतन, ये हर वक्त चिंता करते करते मेरे को ही प्राप्त करता, इस विषय में चिंतन मत करो। कृष्ण तदियो पद पंगजो पंजरांतो अद्वैव मे विशतो मनसो राजहंसो प्राण प्रयाण समय कौपात वित्वई कंठावरोधनो विधो भजनम कुतोस्ते भजनम कुतोस्ते। कृष्णो तदीय पद पंकजो पंजरांतो कृष्णो तदीय पद पंकजो पंजरांतम अद्वैव मे विशतु मनसराज हंसो प्राण प्रयाण समय कौपवात पृत्वै कंठावरोधनो विधौ भजनम कुतोस्ते भजनम कुतोस्ते। वांछा कल्पतरु से के बासिंद भविष्य पतितानं पावन भविष्णभ्यो नमो नमः।